जुलाई की शुरुआत में मुंबई समेत पश्चिमी महाराष्ट्र में भारी बारिश हो रही है। वहीं राज्य के पश्चिमी विदर्भ और मराठवाड़ा के कुछ हिस्सों में, खासकर खानदेश मध्य महाराष्ट्र में अब तक औसत से कम बारिश हुई है। 8 जुलाई से राज्य के ज्यादातर हिस्सों में बारिश की मात्रा में कमी होने की संभावना है और यह स्थिति कम से कम आने वाले 10 दिनों तक जारी रहेगी। इस दौरान राज्य के कई हिस्सों में औसत से कम बारिश होने की उम्मीद है। साथ ही राज्य में ज्यादा से ज्यादा तापमान में बढ़ोतरी की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। शुरुआती अनुमान के मुताबिक जुलाई के दूसरे हिस्से में पहले हिस्से की तुलना में बारिश की मात्रा कम हो सकती है। कृषि विभाग का कहना है कि किसानों को इस मौसम की स्थिति के हिसाब से अपनी खेती की योजना बनानी चाहिए। राज्य कृषि विभाग ने किसानों से अपील की है कि राज्य के जिन हिस्सों में अभी तक ठीक ठाक बारिश नहीं हुई है, वहां जब तक मिट्टी में काफी नमी न आए, किसान बुआई में जल्दबाजी न करे।